बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना। एप्रिल 23, 24 और 25, 26 तारिख प्रबल वर्षा पूर्वानुमान। छेचिब वर्षा, काछिब कुआपथर, बहिब पवन। पवन बेग 50 रु 60 किलोमीटर नहीं पूर्वानुमान। अचानक पड़िब घड़घड़ी, सतर्क सूचना। पोड़ी देई पारे घर। वज्रपात, कुआपथर वर्षा नहीं हाई अलर्ट जारी कला पानीपाग विभाग। जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु। जदि पारछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखचोंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बज रखतांतु। तबे खरा थमिछि ता माने आपन को संपूर्ण आश्वस्ति मिलिछि ए कथा आदम भाबिबा नाही। तबे आगामी 4 रु 5 दिन जाए राज्यर विभिन्न जिले में कालबैशाखी संभावना रही पानीपाग विभाग पक्षर सूचना मिली। एप्रिल 23, 24, 25 और 26 तारिख में प्रबल वर्षा पवन सहित कुआपथर वर्षा होबार संभावना रही। एने पानीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछि। एही 4 दिन बिजुली घड़घड़ी माड़ सह कुआपथर वर्षा एवं पवन बहिबार संभावना रही। विशेषकर यही 3 दिन कुआपथर माड़ होबार संभावना थिबारु समस्त को सतर्क रहिबापई पानीपाग विभाग पक्षर कहुଯାଇଛି। सूचनायोग्य एप्रिल 20 तारिख बेलू प्रबल ग्रीष्म प्रभाव में जौथला ट्विन सिटी। बेले बेले दिन तापमात्रा जहाँकि 2:30 सुधा राजधानी में दिन तापमात्रा 42.6 डिग्री टपी जाइथिला। तेबे खोर्धा, कटक, मयूरभंज, झारसुगुड़ा तो किछि जिले में ग्रीष्म प्रभाव नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी करथिला पानीपाग विभाग। हेले गतकाली हठात पागर मिजाज बदली जाइथिला। दिन बेले पवन बहिबा सह झिपिझिपि वर्षा मध्य होइथिला। तेबे पानीपाग विभाग सतर्क सूचना अनुसार एसबु जिलागुड़िक होछि कोरापुट, मालकानगिरी, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, कंधमाल, कलाहांडी, नवरंगपुर, नुआपड़ा, बलांगीर, केन्दुझर, मयूरभंज, नयगढ़, कटक, खोर्धा, पुरी जिला को भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पानीपाग केन्द्र पक्षर येलो वार्निंग जारी कर जाइछि।